टूनी, ये दोनों तो लड़ते रहेंगे। समोसे तो मैं बनाऊंगा, हटो सब यहाँ से। फिर कबूतर बहुत अच्छे टेस्टी समोसे बनाकर तैयार कर देता है। सब कहते हैं, कबूतर तुमने इतने अच्छे समोसे कैसे बना दिए? दोस्तों, मुझे फास्ट फूड बनाने का बहुत शौक है। मैं तो घर पर बैठे बनाता रहता हूँ, तभी समोसे बनाना मुझे आता है। फिर सारे दोस्त मिलकर बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं। तभी उनका खाना पूरा बन जाता है। फिर सब दोस्त मिलकर समोसे, हलवा, चॉकलेट, कोल्ड ड्रिंक और आइसक्रीम की पार्टी करते हैं और बारिश भी जोरदार थी। तो दोस्तों, नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाना।